الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم جزاك الله خيرا بہت بہت شکریہ آپ سن رہے تھے محمد یوسف کی آواز میں یہ خوبصورت تلاوت کلام پاک پورا مہینہ ہمارا ان کا ساتھ رہا سب سے پہلے ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیں گے اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے فار آل دا تلاوت اور جس طرح انہوں نے ہر دفعہ ایک بابرکت کلام سے اللہ تعالیٰ کے ہمارے پروگرام کا آغاز کرایا السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو باران رحمت یہ مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو اس کا استقبال کرتے ہیں ہم خوشیوں سے کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ ایک باب رحمت ہمارے لیے کھلنے والا ہے پورا سال کے ہم جو ستائے ہوئے ہوتے ہیں ہمارے دلوں میں جو رنجشیں جو تکلیفیں ہوتی ہیں ایک امید بن جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر کرم سے انشاءاللہ تعالیٰ رمضان کے مہینے میں یہ تکالیف یہ رنجشیں یہ مصیبتیں ہم سے دور ہو جائیں گی یا کہیں نہ کہیں اگر ہمارے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ شاید اللہ کی رحمت ہم سے روٹ گئی ہے تو یہ ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے جس میں یقیناً اس انوار کا نزول ہم اپنے ارد گرد محسوس کر سکتے ہیں ویسے تو اللہ تعالیٰ ہماری شہرک سے بھی قریب ہے اور کبھی بھی ان کی رحمت ان کی جو تجلیاں ہیں وہ ہم سے دور نہیں ہوتی لیکن یقیناً اس مہینے میں خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کی یہ عنایت ہوتی ہے کہ ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں اپنے دل کے قریب لیکن ہاں اس کے لیے بھی وہ دیکھنے والی آنکھ وہ محسوس کرنے والا دل کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے یقیناً اس مہینے کا جب آغاز ہوا تو اس پروگرام کے ساتھ میں اور میری پوری ٹیم آپ کے سامنے حاضر ہوئے اور ہماری یہ کاوش رہی کہ آپ کے سامنے ایسے موضوعات کو لے کے آئیں جو آپ کے لیے بھی آپ اس کے علم سے مستفید ہوں اور ہمیں بھی اس سے کچھ سیکھنے کا موقع ملے یقیناً ایسے بہت سارے مسائل بہت سارے ایشوز بہت ساری گتھیاں ہم نے سلجھانے کی کوشش کی جو آپ اور میں اگر موقع ملتا تھا تو اس پہ ریفلیکٹ کرتے تھے اور یہ مہینہ یقیناً کیونکہ ریفلیکشن کا تھا تو ہماری یہ کوشش رہی کہ زیادہ سے زیادہ ایسے موضوعات کو جو سوشیو ریلیجیس زمرے میں آتے ہیں ہمارے اکنامک میٹرز ہمارے انٹرپرسنل میٹرز حقوق اللہ کو کیسے ہم ادا کریں حقوق العباد میں کیسے ہم میانہ روی کریں اور اس میں ایک بیلنس قائم کر سکیں یہ سب ہماری جستجو کا حصہ رہا سب سے پہلے آپ سب کے ساتھ کا آپ سب کی اپریسیشن کا بہت بہت شکریہ آپ کے کامنٹس نے آپ کی فیڈ بیک نے ہماری ہمت بندھائی اور ہم ہر لمحے جب یہ جستجو کرتے تھے کہ بھائی آج کی مشکلیں کیونکہ انسان ہیں اور ظاہر سی بات ہے جب ایک ٹیم ساتھ کام کرتی ہے تو ہر ایک کے اپنے اپنے انڈیویجول مسائل بھی ہوتے ہیں لیکن ہم نے کوشش کی کہ ان چیلنجز کو ان ایشوز کو بالائے تاک رکھ کے پسے پش رکھ کے صرف اور صرف یہ محنت کی جائے کہ آپ کے سامنے ایک اچھا پروگرام
एक ऐसा प्रोग्राम जिसको आप पसंद कर सकें आपके सामने रखा जाए। अब तो ये आप ही फैसला करेंगे कि हम इस काविश में, इस जस्तजू में कितने कामयाब हुए, लेकिन मैं अपनी तमाम टीम की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जब जब आपने हमारी तारीफ की, जब तक आपने हमें पॉजिटिव कॉमेंट्स भेजे, तो आपने मुझे और मेरी पूरी टीम को अपनी दुआओं में याद रखा। यहाँ मैं फर्दन तो ज़्यादा लोगों को एक्नॉलेज नहीं कर पाऊंगी, लेकिन ज़रूर नाम लेना चाहूँगी उन तमाम डिपार्टमेंट्स और उन तमाम टीम्स का जिसने इसको मुमकिन बनाया। सबसे पहले हमारी टॉप मैनेजमेंट, जिसने हम पे ये एतबार किया, ये यकीन रखा, ये भरोसा किया कि हम ये कर सकते हैं। आज से पहले आज नेटवर्क पे ये प्री इफ्तार शो 1 बजे से 4 बजे तक का शो कभी नहीं हुआ था, तो ये हमारे लिए एक नया सेगमेंट था, एक नया एक्सपेरिमेंट था। हम समझते थे कि शायद मुश्किल होगा मेहमानों को, उलमाए दीन को, बाकी लोगों को बुलाना करना, लेकिन यकीनन उनका भरोसा रंग लाया एंड वी वर एबल टू यू नो एक्चुअली कंडक्ट इट। तो सबसे पहले हमारी टॉप मैनेजमेंट का, हमारे CEOs का, हमारे तमाम हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स का, प्रोग्राम हेड्स का बहुत बहुत शुक्रिया फॉर पुटिंग इन दैट ट्रस्ट इन अस। फिर बात आती है जी मेरी टीम की। मैं शायद एक इंडिविजुअल आपको नजर आ रही हूँ पूरे के पूरे रमजान में इस 3 घंटे आपके सामने, लेकिन मैं आपको यकीन से कह सकती हूँ कि बिहाइंड द कैमरा जो मेरी टीम है वो शायद मुझसे ज्यादा मेहनत कर रही है, ज्यादा काम कर रही है। यहाँ पे एक्नॉलेज करना चाहेंगे हमारे मेकअप डिपार्टमेंट को, जिसमें इमरान है, फैसल है, जामिन है, जिन्होंने पूरे महीने कोशिश की, मेहनत की मेरे ऊपर, और रोजे में इंसान को फ्रेश दिखाना वैसे ही अपहिल टास्क होता है, सो थैंक यू फॉर दैट। माय वार्डरोब टीम, टीम सदरा इकबाल, जिसमें हम यकीनन यहाँ पे एक्नॉलेज करना चाहेंगे आयजा अदनान को, रबिया मलिक को और अनम इकबाल को, जिनकी काविशों की वजह से ये लुक पूरा डिजाइन हुआ एंड वी वर एबल टू डू इट। और इसके साथ साथ मेरा पूरा का पूरा जो मेरी कैमरा टीम है, बिकॉज आपको लगता है कि सिर्फ ये कैमरा हैंडलिंग है, लेकिन इसमें लाइट देखना करना, इस गर्मी में काम करना, और जितने 3 घंटे शायद हमें तो ब्रेक मिल जाता है, हम बैठ जाते हैं, देर ऑल स्टैंडिंग एंड देर ऑलवेज विजिलेंट। तो यहाँ पे ऑफकोर्स साजिद भाई, नवीद हमारे साथ, सरफराज हैं, आमिर हैं, और यू नो शामुराद भाई हैं, दे वर ऑल थ्रू आउट विद अस। ऑडियो में लखानी भाई हमारे साथ थे। इसके अलावा शुएब और शान का नाम लेना चाहूंगी। PCR में राशिद एंड मेहताब, आपका नाम मैं बिल्कुल नहीं भूली, मुझे टॉक बैक पे आ गया था। इसके अलावा जो मेरी कोर टीम है, जो आज पाकिस्तान की टीम है, जो हमेशा ही मेरे साथ मौजूद होती है, यकीनन उसमें अली है, नकी है, महताब है, महताब का दोबारा नाम आ गया जी, देखें। इसके अलावा जहांजेब, आमिर, समन चली गई हैं, हमें आखिरी मजदार में छोड़ गई हैं, लेकिन बहरहाल फिर भी हमारे डायरेक्टर साहब, जो सबसे ज्यादा उनकी और मेरी अनबन होती है, लेकिन वो हर चीज में ओके करते हैं, तो दैट्स रियली गुड। बिलाल, थैंक यू वेरी मच। इरफान ऑफकोर्स, हमारी टीम लाइफ, इरफान भाई अगर ना होते, वो आते हैं थोड़ी देर के बाद, एक अस्सलाम वालेकुम आता है और उनको पता चल जाता है मेरे फेशियल एक्सप्रेशन से कि अगर मैं कहीं पे अटक गई हूँ और यू नो मुझे कोई चीज़ अगर बुरी लग रही है, तो वो मुझे फौरन, यू नो ही इज़ द वन हु पेप्स मी अप। सो इरफान भाई थैंक यू, बिलाल थैंक यू, अहमद, जहांजेब, ऑल ऑफ यू, अ बिग थैंक यू टू ऑल ऑफ यू। और यहाँ मैं यकीनन नहीं भूलना चाहूंगी मेरी सेट की टीम को। आप यकीन करें, ये जो आपको लगता है ना कि जादुई तिलस्मी चिराग है कोई सिदरा के पास, के 2 मेहमान आते तो 2 सोफे हो जाते हैं, 5 मेहमान आते तो 5 सोफे हो जाते हैं, इस रोजे की हालत में इसको पिक एंड अप एंड डाउन करना, थैंक यू टू माय एंटायर टीम। और जो मेरे रेगुलर साथी रहे, जिनको आप ऑन स्क्रीन भी देखते रहे, जिसमें शेफ आयशा शामिल हैं, हमारी तमाम सना खाहों की, नात खाहों की जो टीम रही है, जिसके अंदर गौहर भाई थे, जुवेरिया थी, अलमास थी, और बहुत अनगिनत नाम थे इसके अंदर, उलमाए दीन, जमील राठौर साहब हमारे साथ रेगुलरली रहे, नूर रहमानी साहब रहे। और मैं चाहती थी कि प्रोग्राम की शुरुआत में, क्योंकि जरा दिल बड़ा हो जाए तो आखिरी शो करने का मजा भी आता है, इन तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसके अलावा जो हमारा सपोर्ट स्टाफ है, यहाँ बिल्कुल नहीं भूलेंगे जी शाहब भाई को, अरशद भाई को, जिन्होंने बहुत भागदौड़े की हैं, हमारे गेस्ट को अप एंड डाउन लेके गए हैं, किचन को संभाला है, हमें संभाला है, आप सबके हिस्सा डालने का, कंट्रीब्यूट करने का बहुत बहुत शुक्रिया। जरा सी ये जो इज्जत अफजाई होती है, जरा सी ये जो सपोर्ट होती है, इस टीम वर्क के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं है। और इनको यहाँ एक्नॉलेज करने का मकसद सिर्फ यही है कि हमारी जो खुशी है, हमारी जो सक्सेस है, उसको भी हम बांटें। ये किसी एक शख्स की इनफरादी सक्सेस नहीं है, दीज आर ऑल द पीपल जिन्होंने पूरा महीना मेहनत की है। और मैं कोशिश करूंगी और उम्मीद करती हूं कि इनको ईद ब्रेक बहुत ही रिफ्रेशिंग मिले, वापस आए तो फिर एक नई हिम्मत, एक नई लगन के साथ आपके सामने हाजिर होंगे विद द मॉर्निंग शो। लेकिन आज जिस तरह हमने प्रोग्राम का आगाज किया, हमने बात की सूरह नास के हवाले से। सूरह नास में जब अक्सर लोग सुनते हैं तो इसमें बात की जाती है कि अगर आप पे कोई बुरी नजर हो, कोई जादू टोना हो, तो यू नो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फलक और सूरह नास का हवाला दिया। लेकिन इसकी जो पहली 3 आयात हैं,
वो मेरे लिए मेरे दिल के सबसे करीब हैं। और मैं ये यकीनन समझती हूँ कि हर शख्स ज़िंदगी में किसी ना किसी अप एंड डाउन से गुजर रहा है, तकालीफ से गुजर रहा है, उसको ये महसूस होता है कि शायद आई हैव नॉट डन इनाफ, या वो कहीं ना कहीं फॉल बैक कर रहा है। तो ये जो पहली तीन आयात हैं जिसमें हम ये एक्नॉलेज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पूरी कायनात का रब है, हमारी एक एक सांस उसके इशारे की मोहताज है और वही हमारा रब है, वो ऐसी एक ढारस आपके अंदर लेके आएगा कि यकीनन इसकी बाद की बातें तमाम जो तकालीफ हैं आप भूल जाएंगे। इसी उम्मीद के साथ कि आप इस हौसले को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे और इस रमज़ान ने जो आपको तहाइफ दी है, जो रहमतें आपको मिली, वो पूरे साल आपके साथ चलेंगी और इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी अगले रमज़ान में। हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, विल बी राइट बैक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए बारान रहमत। कमाली कशफ दुजा जमाली हसुनत जमी खिसाली सल्लू अलैहि व आलिहि अलैहि व आलिहि। मैं बहक सकूं ये मजाल क्या, मेरा रहनुमा कोई और है। मैं बहक सकूं ये मजाल क्या, मेरा रहनुमा कोई और है। मुझे खूब जान ले मंजिले ये शिकस्ता पा कोई और है। सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू अलैहि व आलिहि। जो तुम्हारी जाली से मुतसिल वो सूतों के पीछे खजल खजल, वो है सूतों के पीछे खजल खजल। नहीं मैं नहीं वो मरीज़ दिल, न मेरे सिवा कोई और है। सल्लू अलैहि व आलिहि। मेरी इल्तिजा है ये दोस्तों, कभी तुम जो सूए हरम चलो। मेरी इल्तिजा है ये दोस्तों, कभी तुम जो सूए हरम चलो। तो बना के सर को कदम चलो, कि ये रास्ता कोई और है। सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू अलैहि व आलिहि। जिसे चाह दर पे बुला लिया, जिसे चाह अपना बना लिया,
बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। सल्लू अलैहि व आलिही। जज़ाक अल्लाह। हमारे साथ मौजूद हैं गौहर राना भाई, और प्रोग्राम की शुरुआत भी इन्हीं के साथ हुई थी। इस्तकबाल रमज़ान से, बल्कि गौहर भाई ये सफ़र शुरू किया था और आज अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान के आखिरी दिन, ऑलमोस्ट आखिरी दिन, कल पता नहीं हमें एक और रोज़ा मिले या ना मिले, आप भी हमारे साथ हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। कैसा रहा आपके लिए ये सफ़र, रमज़ान कैसा गुजरा? सबसे पहले तो आज न्यूज़ का मैं शुक्रिया अदा करूँगा, इनकी तमाम टीम, आपकी तमाम टीम का शुक्रिया करूँगा कि मुझ फ़कीर को इस काबिल समझा कि आपकी ट्रांसमिशन का हिस्सा बन सकूँ। आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मेरे लिए इतने अच्छे अलकाबात पेश किए, मैं इस काबिल तो नहीं हूँ। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, सलामत रखे। आपकी जो निस्बत है, जिस तरह आपकी, ये हमारे लिए बड़ी करम और एजाज़ की बात है कि अल्लाह ताला ने हमें चूज़ किया इस रमज़ान मुबारक के एक ऐसी महफिल सजा सकें जहाँ उसके नबी प्यारे हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो, कुरान हकीम की बातें हों, कुछ दीन का, एक बड़ी एहसास की बात है। लेकिन गौहर भाई आज आखिरी दिन पे तो आपने बड़ा ही जबरदस्त रंग पहना हुआ है। मैं आपको कह रही थी भाभी ने जरूर चूज किया होगा आपके लिए। अभी से आप, मुझे तो लग रहा है ईद के कपड़ों में आ गए। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद रहने का। खुश रहिए, आबाद रहिए, आपके साथ आज प्रोग्राम का और भी मजा आएगा और कलाम भी आपसे सुनेंगे। और यकीनन हमेशा की तरह शेफ आयशा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। लाइटें मारी है आज तो। क्या पहना हुआ है जबरदस्त जी, ईद का जोड़ा, चांद रात का जोड़ा जी, चांद रात की समझ लें, आज पूरी उम्मीद है कि आज चांद रात है ना। तो आपने बुकिंग करा ली है भाई मेहंदी के लिए, चूड़ियों के लिए? टाइम मिला, यहाँ से थोड़ा घर के काम करूंगी फिर। हाँ। इंशाल्लाह जरूर। जो टिप्स आप सारों को दे रही है ना, वही आपने खुद भी इस्तेमाल करनी है कि जल्दी जल्दी घर का काम खत्म करके और रोजे से पहले पहले, यानी या तो अगर आप बहुत सुगड़ है, सलीके शौहर है, तो यकीनन आपने इफ्तार से पहले ही अपॉइंटमेंट ले ली होंगी। लेकिन अगर आपको lastminute.com है मेरी और आयशा की तरह, तो फिर आप इफ्तार के बाद भागेंगे। आज क्या बनाने लगी? आज जैसे कि ईद ही करीब आ रही है, तो हमने सोचा था कि लास्ट दिनों में हम ईद की ट्रॉली ही बताएंगे, तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी कोकोनट बर्फी, क्योंकि मिठाई बहुत जरूरी होती है ईद की ट्रॉली में। साथ मिल भी नहीं रही, कई जगह खत्म भी हो जाती है। तो अच्छा बता दें भाई, अगर ना हो तो कुछ बंदा घर में ही बना ले। बिल्कुल, वो आसानी कर दूंगी। साथ में बनाऊंगी सेवइयों का जर्दा और मीठी दही फुल्की। सेवइयों का जर्दा? जी, सेवइयों का जर्दा। आज भाई सेवइयों का जर्दा कोकोनट बर्फी। आपको ये भी बताते चले कि मेरी और आयशा की कोई छुट्टी नहीं है, अमीर तो भी आपके साथ होंगे, बल्कि पहले दिन और दूसरे दिन हम दोपहर 1 बजे, हमेशा के हमने आपकी आदतें खराब कर दी ना ये 1 बजे वाला, तो 1 बजे मैं और आप तो कल वापस आ जाएंगे अगर ईद भी हुई तो। और इसके अलावा अगर आई थिंक शाम में भी आ रहे हैं ना आयशा, हम 4 बजे के करीब ही दोबारा आपके साथ होंगे। तो जी दोपहर 1 बजे और इसके अलावा शाम 4 बजे, ईद के पहले रोज और दूसरे रोज हमारा ईद स्पेशल भी देखना मत भूलिएगा। लेकिन कमिंग बैक टू आवर रमजान शो, जो हमारे मेहमान हैं आज के, आपसे उनका तारुफ कराती हूँ। एक ऐसे शख्स है जिनसे मेरी लास्ट मुलाकात तो काफ़ी सालों पहले हुई थी, लेकिन इनकी निस्बत उस वक्त भी बड़ी अहम थी। उस वक्त ये लुक आफ्टर कर रहे थे जी जो सिंडिकेट था पेट्रोलियम का, ही वॉज अ फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर दैट। और इसके अलावा अलमुस्तफ़ा ट्रस्ट की ये बानी है और उसमें काफ़ी ये एक्टिव रहते हैं। अलमुस्तफ़ा ट्रस्ट इज़ बेसिकली वेलफेयर सोसाइटी, बहुत सारे शोबों में काम करती है इंसानियत की, खल्के खुदा की खिदमत करने के लिए। इसके अलावा आप मेम्बर हैं डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस के भी। बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद होने का। यहाँ पे वेलकम करना चाहेंगे डॉक्टर हाजी हनीफ तैयब साहब को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। बहुत शुक्रिया हाजी साहब आपके यहाँ पे मौजूदगी का। मेरे ख्याल में बहुत अरसा गुजर गया, आपसे लास्ट मेरी मुलाकात किसी फेडरल बजट की डिबेट पे पीटीवी के स्टूडियो में हुई थी, है ना जी? अच्छा, आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर महरीन, आप माहिर नफ्सियात हैं। बहुत बहुत शुक्रिया महरीन आपके भी यहाँ मौजूद होने का। साइकोलॉजिकली हमारे लिए रमज़ान क्या असर करता है, हमें अभी तक बात करते हैं अपनी रूहानी सूरत हाल की कि भाई अल्लाह से लगाव लगा लेते हैं, इबादत कर लेते हैं। इसके अलावा फिज़िकली ऑफ कोर्स रोज़ा रखने से हमें चेंजेस आते हैं, साइकोलॉजिकली फास्टिंग हमें कैसे ट्रेन करती है डॉक्टर महरीन? देखिए साइकोलॉजिकली अगर हम बात करते हैं रोज़ा, मोस्टली तो इसके जिस तरह से देखा जाए हम मुसलमान के तौर पर अगर लें तो साइकी जो है वो एज ए मुस्लिम हम फील करते हैं कि हमारे लिए महीना बहुत रहमतों बरकतों वाला है, यहाँ पर हमें बहुत सारी चीज़ों से, यानी जो कहा जाता है और जो रिलीजियसली भी है कि शैतान को बंद कर दिया जाता है। तो जितनी भी ऐसी चीज़ें जो कि जिस तरह नेगेटिव थॉट्स की बात अगर हम कर लेते हैं तो वो चीज़ें जो है वो बहुत हद तक कम हो जाती हैं। इसके अलावा ट्रेनिंग के हवाले से अगर बात की जाए तो इम्पल्स कंट्रोल
जो बहुत ज़रूरी है, रिस्ट्रेंट, बिल्कुल, कि हम चीज़ों को अपनी, यानी अगर हमें खाने की जिस तरह एक भूख है वो हम कंट्रोल करना सीखते हैं, इसके अलावा यानी जो एक अपना सेल्फ कंट्रोल है वो हम गेन कर लेते हैं. सही. रमज़ानों में साइकोलॉजिकली सेल्फ कंट्रोल हमारा बहुत बढ़ जाता है. और आपको रियलाइज होता है कि हम आदतन काफ़ी चीज़ें कर रहे हैं, यानी हम आदतन दिन में 6 कप चाय पी रहे हैं, हम आदतन जो लोग स्मोकिंग करते हैं स्मोकिंग कर रहे हैं, या अगर चाय के साथ जी समोसे आ रहे हैं, तो वो सब चीज़ें हमारी आदत हैं, रिक्वायरमेंट नहीं है. यानी एक पॉइंट आता है आप रियलाइज करते हैं कि मुझे भूख प्यास नहीं लग रही है. बिल्कुल सही बात है. तो सेल्फ कंट्रोल एक हमारा बहुत हद तक जो है वो इम्प्रूव हो जाता है. इसके अलावा पेशेंस, जो हम जो लोगों के साथ जो हमारी एक वो होती है ना कि हम एकदम अग्रेसिव हो जाते हैं, या किसी भी चीज़ इन्वायरमेंटली देखा जाए अगर टेम्परेचर हाई होता है तो वो ऑटोमेटिकली हमारा जो है उसकी वजह से थोड़ा आ जाता है, अग्रेसिव हो जाते हैं. लेकिन रमज़ान में जो हमारे रिलीजियस वैल्यूज़ हैं वो हमें यही कहती हैं कि आप पेशेंस रखें बहुत सारी चीज़ों में, बहुत सारे उसमें, क्योंकि इसका भी एक अजर है, इसका भी एक सवाब है. तो ये जो हमारा सब्र का जो पैमाना है वो हम डाउन रखते हैं, इवन लोगों के साथ बड़े डाउन टू वर्ड होके, यानी एक साइकोलॉजिकली तो हम यही समझते हैं कि लोगों के साथ हम जितना झुककर जितना बिल्कुल आज से बात करेंगे उतना वो हमारे लिए जो है वो, आई थिंक मैं अगर की टेकअवेज की बात करूँ डॉक्टर महरीन, एक तो मायूसी की सी फिजा होती है ना जी, चाहे कोई भी आपकी ज़िंदगी का चैलेंज हो, जब अगर बहैसियत मुसलमान देखा जाए जैसे ही रमज़ान का चांद होता है तो ऐसा लगता है कि कोई ऐसी चीज़ है जो ऐसा एक डूबते को तिनके का सहारा होता है ना, कि अब बाबे रहमत खुल गया है, अब अल्लाह ताला मुझसे बहुत करीब है, अल्लाह ताला की रहमतों का नजूल हो रहा है, अगर मुझसे गलती हुई है तो मेरी इस्तग़फ़ार कबूल हो जाएगी, अगर मुझे लगता है कि कोई गुनाह कबीरा हो गया है तब भी दोज़ख़ से निजात का ज़रिया बन गया है, और अगर छोटी मोटी जो दुनियावी मामलात हैं उसमें तो रहमतों का नजूल हो गए. ये जो एक कॉन्सेप्ट है, ये जो एक फेथ है, आई थिंक वो एवरी ह्यूमन बींग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. हाजी साहब, आप क्या कहेंगे कि बहुत सारी अच्छी चीज़ों को जो हम अपनाते हैं रमज़ान मुबारक के महीने में, एक मुझे जुमला खुशी भी देता है तकलीफ़ भी देता है, जैसे ही रमज़ान शुरू होता है तो हम बात करना शुरू करते हैं कि जी मस्जिदों की रौनक वापस लौट आए. मस्जिद की रौनक तो पूरे साल रहनी चाहिए, लेकिन जैसे ही अब आप देखेंगे कि शवाल का चांद हुआ, वो जो बाजमात नमाजों का ज़ौक और शौक़ था उन लोगों का फिर ख़त्म हो जाएगा. आप क्या कहते हैं इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह. ज़ाहिर जिस वक्त ये प्रोग्राम हो रहा है एक अफसरदगी है कि अब रमज़ान हमसे जा रहा है, हो रहा है, तो ऐसा लगता है कि चंद दिनों पहले हम कह रहे थे रमज़ान आ रहा है और अब कह रहे हैं रमज़ान जा रहा है. दरअसल ये जो रमज़ान शरीफ में इबादत का जो मामला है वो बेसिकली तो एक महीने की हमें ट्रेनिंग देकर, अल्लाह ये चाहता है कि 11 महीने इसी तरह गुजारें बेशक, लेकिन 11 महीने तो दूर की बात है, 11 दिन भी नहीं हो पाते, 11 दिन उसी दिन रात को हाँ जी सारा माहौल चेंज हो जाता है बेशक. तो यकीनन ये दीन के तकाजों के तो खिलाफ है. रोज़े रखने की हिकमतों में एक हिकमत यह कि लाल लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेजगार हो जाओ, बेशक हो जाओ, नॉट मीन्स ओनली फॉर वन मंथ, फॉर होल ईयर नंबर वन. नंबर दो, डॉक्टर साहब ने अच्छी बातें की, एक इसमें हदीस है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़े रखो और सेहत पाओ. सुभान अल्लाह. बहुत सारी बीमारी, ज़ाहिर है मैं 32 ईयर्स ओल्ड शुगर का पेशेंट हूँ, अल्लाह ताला रोज़े रखने की सआदत देता है. और 11 महीने के मुकाबले में रमज़ान में अपनी सेहत को बेहतर समझता हूँ. घड़ी घड़ी चाय पीना, चाय के साथ कुछ सैंडविच ले लेना, तो उससे आदमी के निज़ाम को डिस्टर्ब तो होता है. Absolutely. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का ये फरमान जो है वो हम, आपने भी इसी तरफ इशारा किया है कि जो कुछ हमने सीखा है, मसाजिद में जाना, नमाज़ें पढ़ना, ख़वातीन ख़ासतौर पर घर में कुरान शरीफ की तिलावत बहुत करती हैं रमज़ान में, तो ये शेड्यूल कोशिश करनी चाहिए एज़ फार एज़ पॉसिबल, और स्लोली ग्रेजुअली इट विल इंक्रीज कि आदमी ये सिस्टम को आगे चलता चलाता रहे. सर, आप देखें कि एक कोई अगर हमसे मिसस्टेप होता है तो उसके बाद हम अपने आप को संभाल नहीं पाते. मिसाल के तौर पे जो अगला 3-4 रोज़ जो ईद के हैं, तो हमने कहा चले खाने में तो एतदाल नहीं होगा, खाने हैं, पकवान है, खुशी का मौका है, बहुत चीज़ें खाइए, वहाँ से हमने अपना काम ख़राब किया. फिर उसके बाद हमने, क्योंकि हाउस विजिट्स करनी है, ख़ानदानों में जाना है, करना है, अब्बा ने सवरे बैठे हैं, मेकअप भी किया हुआ है, तो अचानक से ख्याल आया अच्छा भाई अभी तो जा रहे हैं ना, कोई बात नहीं, ये नमाज़ रह जाएगी, वापस आके कज़ा कर लेंगे.
वेन एवर यू स्टॉप यू नो एक एक छोटा छोटा आप ये जो कतरा कतरा आगे बढ़ते हैं और उसके बाद ही मामला ख़राब हो जाते हैं। हज़रत अली करम अल्लाह वजह का कॉल है कि अपने ऊपर जो अपनी नमाज की पाबंदी है उसकी फ़िक्र को लाजिम कर लो, तुम दुनिया की तमाम फ़िक्रों से आज़ाद हो जाओगे। तो यकीनन ये छोटी छोटी चीज़ें हमारी ही इस्लाह के लिए हैं, इस पर हम मज़ीद भी बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वील बी राइट बैक। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं बारान रहमत। यकीनन हमारी गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह चल रहा है। अच्छा, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे हमने नाम दिया, मेरी पूरी ही टीम का, और अगर किसी का नाम रह गया हो तो बहुत माफ़ी, लेकिन एक साहब जिनकी वजह से आप हमारे प्रोग्राम की झलकियाँ सोशल मीडिया पे देख पाते हैं, वो अभी अभी स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, तो मैंने कहा उनको भी नाम से एक्नॉलेज करना ज़रूरी है, हमारे ऑफिशियल फोटोग्राफर यावर नकवी साहब। क्योंकि ये जितनी तस्वीरें आप सोशल मीडिया पे देखते हैं, मेरे फेसबुक पे, मेरे इंस्टाग्राम पे, वो सब इन्हीं की काविशें होती हैं। और यकीनन इनकी बड़ी टफ रूटीन रही है जी, हमारे साथ रहते प्री इफ्तार, फिर उसके बाद जाते इफ्तार में, फिर उसके बाद सारी ट्रांसमिशन भी कराते थे। तो यावर भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल द वंडरफुल पिक्चर्स, और ये यादगार तस्वीरें हमारे साथ आपकी वजह से मौजूद रही हैं। आज ये आखिरी दिन है, और हमको वो जो अभी हाजी साहब बात कर रहे थे कि अगर आप सड़कों पर भी जाएँ तो आपको वो एक फीलिंग आ जाती है कि जैसे आपका कोई बहुत प्यारा आपसे रुखसत हो रहा होता है ना, बिल्कुल उसी तरह रमज़ान के जाने के बाद वो रौनक हमारे स्टूडियो में भी आज मुझे लग रहा है कि आधा ऑफिस तो हमारा छुट्टी पर, क्योंकि सबकी ईद ब्रेक शुरू हो चुकी है, सिर्फ मैं और मेरी कोर टीम यहाँ पे मौजूद है, एंड ऑफ कोर्स न्यूज़ टीम भी यहाँ पे मौजूद है। लेकिन जितने भी लोग हैं जिन्होंने भी हिस्सा डाला, और यहाँ पे ख़ास तौर पे अपने गेस्ट का शुक्रिया अदा मैं करना चाहूँगी, मेरे गेस्ट की वजह से ही हमारे प्रोग्राम में रौनक रही है, और वो भी जिस तरह कहा जाता है कि मेहमान अल्लाह ताला की रहमत हुआ करते हैं, और ये तो थी ही बारान रहमत की ट्रांसमिशन। तो यकीनन इसमें तमाम वो लोग जिन्होंने अपने मसरूफ़ स्केड्यूल्स में से वक्त निकाला, रोज़े के बावजूद यहाँ पर तशरीफ़ लाए, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, आगे प्रोग्राम को बढ़ाते हैं, तो हम यही बात कर रहे थे कि जो अच्छी आदतें हमने अपनाई हैं, अगर हमें खलूस और मुखलसी हम ज़्यादा फील कर रहे हैं, इसके साथ साथ अगर हम ये फील कर रहे हैं कि यू नो हमने अल्लाह ताला की अतात को अपना शिवा बना लिया है, कि हमने जो चीज़ें शायद हम इसका पहले ख्याल नहीं करते थे, छोटे मोटे झूठ बोल देते थे, आगे पीछे अगर कोई बात हो जाए, नमाज की पाबंदी ना हो, कोई और बुराई हमारे अंदर हो, चुगली कर लें, गीबत कर लें, लेकिन अब हम माइंडफुल हो गए हैं। एक ट्रेनिंग हमें मिली है कि 30 दिन अगर हमने इस अपने रवैये को तब्दील करना है तो उसको आप एक पुख्ता अपनी आदत बना सकते हैं। डॉक्टर मेरिन, अक्सर जो इसमें गैप आता है वो क्या आता है? जैसे मैंने भी हवाला दिया, एक स्लिप होता है, उसके बाद हम कहते हैं चलो कोई बात नहीं, विल टेक ऑफ फॉर इट, तो यही तरीका, इसी की वजह से हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी डगर से हट जाते हैं। देखिए, अगर ये एक प्रैक्टिस बना लें तो फिर पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आप वो हो जाते हैं। मेन चीज़ ये होती है कि आपने जो अपना अंदर जो बिलीफ सिस्टम है वो कितना स्ट्रॉन्ग डेवलप किया। एब्सोल्युटली, तो मामला सारा फेथ का है, उस पर हम दोबारा आते हैं। अजी साहब, थोड़ा सा मुझे अलमुस्तफ़ा ट्रस्ट के बारे में भी बताइएगा, इसके मुख्तलिफ शोबे जाते हैं, और यकीनन हम अपनी तरफ से, ऑल्दो ये आखिरी दिन है, और हाजी साहब से भी मैं ब्रेक में भी यही बात करी थी कि ज़रूरी नहीं है कि ज़कात आप सिर्फ और सिर्फ रमज़ान के महीने में दें, सालाना ज़कात देना ज़रूरी होती है, वो आपकी मर्जी है। तो अलमुस्तफ़ा ट्रस्ट के बारे में भी जानेंगे। आई डेफिनेटली नो पर्सनली कि ये ट्रस्ट लोगों के लिए बहुत अच्छा काम कर रहा है। अगर आप मुखय्यर हैं, अल्लाह ताला ने आपको साहिब हैसियत बनाया है, तो ज़रूर इसको सपोर्ट कीजिए। इसकी डिटेल्स भी हम जानेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वील बी राइट बैक। هو الحبيب الذي ترجى شفاعته شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان الله جزاك الله. अब हम जो बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले भी, हाजी साहब अल-मुस्तफ़ा ट्रस्ट के हवाले से कुछ बताइएगा, किन एरियाज़ पे ये फोकस करता है, तालीम, सेहत, क्या इसके मेन एरियाज़ हैं? पहली बात तो ये है कि अल-मुस्तफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की निस्बत से कायम है। नंबर ये कि थ्रू आउट पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर इसकी ब्रांचेस हैं, कराची इसका हेड ऑफिस है। तीसरी बात यह कि मोस्टली इसके वर्कर्स आइदर दे आर ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स, कि पढ़े लिखे अंदाज में वो काम करें और अपनी नस्लों को भी यही काम आगे चलकर सिखाएं। सरसरी जायजे के तौर पर अर्ज कर रहा हूँ कि हमने गांव देहात में ऑपरेशन के मोबाइल थिएटर ले जाकर 7.5 लाख अफराद की आँखों का चेकअप किया और दवाएँ उन्हें दी, और वो उस जगह जहाँ ना कोई माहिर आँखों का डॉक्टर है ना कोई ऑपरेशन थिएटर है, 88,000 लोग अंदाजन उसमें मिले जिनके मोती पक चुके थे, उनकी बमे लेंस के फ्री सर्जरी अल्हम्दुलिल्लाह अल-मुस्तफ़ा ने की, और बाय द एंड ऑफ 2020 में इंशाल्लाह ये फिगर 1 लाख तक पहुँच जाएगा। हमारा यहाँ डायलिसिस का शोबा भी है, तो 1,26,600 सेशंस डायलिसिस की मशीन पर हो चुके हैं। एक मरीज लेटा और उठा तो ये एक सेशन हो गया, तो इस तरह से 1,26,000 मरतबा ये सेशंस चल चुके हैं और अल्लाह की तौफीक से और मुखैर हज़रात के तआवुन से जारी हैं। 365 दिन का साल होता है तो कम से कम 300 दिन गांव, देहात, शहर, मुख्तलिफ इलाके, मुख्तलिफ सूबों में फ्री कैंप लगते हैं, आइस कैंप, फ्री मेडिकल कैंप, बच्चों के लिए कैंप, ख़वातीन के लिए कैंप। उनको पता चल जाता है कि मैं शुगर का मरीज़ तो नहीं हो गया हूँ, मेरे कोलेस्ट्रॉल लेवल का क्या पोजीशन है, ताकि आइंदा वो एहतियात करें, और चंद दिनों की दवाएँ उनको फ्री कर दी जाती हैं। तो इस सारे प्रोसेस में हज़ारों कारकुनान लगते हैं, जब जाकर 7.5 लाख आंखों चेक किया जा सकता है और साल में 300 मशीनरी है जो चल रही है, और उसमें यकीनन हमारे लिए बायस फ़ख्र बात है कि इस तरह की वॉलंटरी कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन, यानी ये लिटरली वही बात है कि अपने इर्द गिर्द हमने खल्के खुदा को मुश्किल में देखा और उसके बाद कुछ लोगों ने ये फैसला किया कि बेशक इसका कोई दुनियावी फ़ायदा इस तरह ना हो रहा हो, बहुत मालो ज़र आपको नहीं मिल रहा, लेकिन अल्लाह की खुशनुदी के लिए उनके लिए काम किया जाएगा। सो दे हैव कम टुगेदर, और अगर आप इसमें अपना हिस्सा डालना चाहें यकीनन उनको सपोर्ट कीजिए। डॉक्टर मेरिन, जब आप इतने सारे वॉलंटरी सर्विसेज देखती हैं, यानी कहते हैं कि एक ज़िंदा माशरे की पहचान यही होती है कि जहाँ कंपैशन हो, एम्पथी हो, लेकिन हम हमारे ही माशरे की तलहकीकत ऐसी भी है कि यहाँ नफसा नफसी का दौर है, लोग अपने रिश्तेदारों को, अपने खून के रिश्तों को नहीं पूछते, तो आप जब ये दो बिल्कुल कन्फ्लिक्टिंग रियालिटीज़ को देखती हैं, व्हाट डज़ इट से टू यू अबाउट द ह्यूमन माइंड? देखिए, ह्यूमन माइंड के हवाले से अगर कहा जाए, जो नेचुरली हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं, जो मेन जो फादर ऑफ साइकोलॉजी हैं, उनका यही है कि ह्यूमन बीइंग जब पैदा हुआ इनबॉर्न ही सेल्फिश है। अच्छा, बिल्कुल, क्योंकि एक बच्चा जब दुनिया में आता है उसे अगर भूख लगती है तो वो रोना शुरू हो जाता है। वो ये नहीं देखता कि माँ किस चीज़ में मसरूफ़ है, कोई क्या कर रहा है। अगर एम्पैथी एंड कंपैशन लर्न बिहेवियर्स हैं ये, हम अपनी जिस तरह एक ग्रेजुअली हमारे रेयरिंग हो रही होती है ना, हम टाइम टू टाइम चीज़ों को लर्न कर रहे होते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमें हमारा सेल्फ कंट्रोल, जो एक सुपर ईगो डेवलपमेंट होती है ना, कि राइट एंड रॉन्ग का डिफरेंस है कि कहाँ पर किस चीज़ को जो है वो आपने कहना है, कहाँ किस चीज़ को नहीं कहना है, कहाँ क्या करना है, कहाँ क्या नहीं करना, ये हम
ग्रेजुअली लर्न कराते हैं। आप देखें, हम छोटे बच्चों को अपने साथ अगर मार्केट में किसी ऐसी जगह पर ले जाएं तो बच्चा कितना जिद करता है, वहीं लेट जाता है, उसको ये भी ख्याल नहीं होता कि कब मुझे देखेगा, देख रहे हैं। बिल्कुल, वालदैन शर्मिंदगी में उसको वो चीज दिला देते हैं, या वालदैन क्या फील कर रहे होंगे, या खुदा ना खासा जैसे कुछ लोग वालदैन के पास अगर पैसे नहीं भी है उस वक्त, तो वो इन सारी चीजों से बिल्कुल बेखबर होता है। तो ये चीजें जो है वो नेचुरली, हम जो साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि ये नेचुरली इनबॉर्न कैपेसिटीज हैं कि हम सेल्फिश पैदा हुए हैं। हमें एहतराम सिखाया जाता है, हमें रिस्पेक्ट करवाना सिखाई जाती है, इसके हमें इसी तरह लोगों का ख्याल रखना सिखाया जाता है। मेरी ना आपकी बातों से तो मुझे एकदम जहन में आ रहा है कि फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत कितने रहमान और रहीम है कि ये इंसान जिसको बेसब्रा तख्लीक किया गया है, जिसमें कंपैशन नहीं है, जो बाय डिफॉल्ट उसकी जो डिफॉल्ट सेटिंग्स हैं वो सेल्फिश है, उसके लिए फिर 1,24,000 अंबिया भेजे ताकि उसको सिखाया जा सके कि रहमत क्या है, रिस्पेक्ट क्या है। और फिर ऑफकोर्स आका नामदार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल आलमीन बन के आए, और ये तमाम के तमाम असबा के तमाम जो तदरीस का, इस्लाह का, रहनुमाई का सिलसिला था, वहाँ पे जाके इट इज़ द सील ऑफ प्रॉफिटहुड कि फिर उन्होंने कहा कि अब आपके लिए आपका पैगाम, आपके लिए तमाम चीज़ें असबाक मुकम्मल कर दिए गए। और वाकई अगर हम सीरत नबी की तरफ देखते हैं, उसी से हमने ये सही और गलत की तफरीक सीखी है। हाजी साहब, जैसे आपने जब ये ट्रस्ट कायम किया और इसका नाम और इसकी नस्बत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थी, तो उसमें भी मेरे ख्याल में एसेंस और स्पिरिट इसका यही है कि लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत हो। दुनिया को ये बताना बहुत ज़रूरी आज भी, और ख़ास तौर पर यूनिवर्सिटी के लोगों को, कि इंसानियत की और खल्के खुदा की यानी कुत्ते की भी खिदमत का सबसे पहले दर्ज देने वाले का नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी रेड क्रेसेंट और सब चीज़ें काम कर रही हैं, लेकिन ये ज़रूरी था। और वो आप अंदाज़ा लगा नाज़रीन भी कि जो हमारे होंट कटे और तालू कटे बच्चे पैदा होते हैं दुनिया में, चौथे नंबर पर पाकिस्तान में ज़्यादा हैं। अच्छा, तो सबसे ज़्यादा दुनिया में फ्री ऑपरेशन अलमुस्तफ़ा ने किए हैं, और 44,000 होंट कटे और तालू कटे बच्चों की हमने सर्जरी कर ली है। सर्जन डॉक्टर ग़ुलाम कादिर फयाज़ ने और प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनात्रा ने, और ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह जारी है और इंशाअल्लाह जारी रहेगा। थैलेसीमिया भी एक बढ़ता हुआ मर्ज़ है, उसके लिए अवेयरनेस के लिए मैं यूनिवर्सिटीज में जाता हूँ, उर्दू यूनिवर्सिटी, हमदर्द यूनिवर्सिटी, सस्ते यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी, और वहाँ हम ये कोशिश करते हैं कि अवेयरनेस हो जाए कि इस बीमारी से बचा जा सकता है। तो 28,000 चेहरे जो काले हो जाते हैं आयरन से, वो आयरन निकाल के वो एक्सट्रैक्ट करना, यानी जो डिटॉक्स करना बॉडी के। तो ये तो वो तमाम चीज़ें हैं जिसमें अलमुस्तफ़ा ट्रस्ट हैज़ बिन वेरी वेरी एक्टिव। आपसे गुफ्तगू जारी रहेगी। ज़रा हमने कहा कि किचन का भी एक चक्कर लगाया जाए। यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि बर्फ़ी इज़ ऑलमोस्ट रेडी। बिल्कुल ज़बरदस्त। तो इसको आप ज़रा रिकैप करेंगी आयशा की, कैसे बनी ये? क्योंकि वो तमाम लोग जो यू नो, जाहिर सी बात है आज मिठाई यहाँ बनाने का, खाने का दिन आने वाला है, तो अगर आप नहीं भी ले सके हैं मिठाई जाके, तो घर में भी बनाई जा सकती है। जिनको हाइजीन का ज़्यादा है, या फिर वो ये समझते हैं कि भाई आनी तो चाहिए ये सब चीज़ें खुद भी बनाने, ज़रा बताइए कोकोनट बर्फ़ी कैसे बनी है? जी, सबसे पहले हमने मक्खन लिया था, उसे हमने एक कढ़ाई में डाला, बिल्कुल 1 टीस्पून लिया था, साथ उसे मेल्ट होने दिया। जैसे वो मेल्ट हुआ, उसमें ना पाउडर मिल्क डाला था हमने, ठीक है, साथ ही खोया ऐड कर दिया, तो पीसी हुई चीनी ली थी वो ऐड की इसमें, और फिर हमने इसमें थोड़ा सा लिक्विड मिल्क भी डाला ताकि वो बैटर बन सके। फिर उसमें हमने फूड कलर जो कि कोकोनट एसेंस आता है उसमें मिला के हमने फूड कलर को और फिर इसमें ऐड किया, और इसका टेक्सचर ऐसे ही रहता है, ये जमी थोड़ा गाढ़ा होना तक हमने पकाया, हलवे की तरह इसको बनाते इसे हाँ टाइट करना है, और इसे हमें एक दिन के लिए रखना है ताकि फिर हम इसके कट्स काट के इसके टिकिया बना सकें, या जो बॉक्स भी जिस शेप में भी आप बना सकें। बिल्कुल सही है, ठीक है जी। तो ये जबरदस्त तैयार, इसकी खुशबू भी बड़ी जबरदस्त आई। दूसरा क्या बन रहा है? दूसरी है ये सवैयों का जर्दा, ये भी रेडी हो चुका है, बस थोड़ा सा दम पे है, और साथ ही दही फुलकियों की फुलकियां तैयार हो रही है। अच्छा, सवैयों का जर्दा कैसे बनेगा? यानी ये ड्राई वाली सवैयां? जी, ड्राई है ये, बस घी में सवैयां ली हमने, भूनी, इसमें चीनी डाली, उसे नाम से ऐसी इम्प्रेस हो गई, मैंने कहा पता नहीं था। लेकिन मैं आपको बताऊँ आयशा, आज मौका मिला, मैं आपको बताऊँ, मैं सबसे ज्यादा इम्प्रेस आपने जब मलाई खाजा बनाया था ना, मैं तब हुई थी, क्योंकि मलाई खाजा बिल्कुल, एक तो मुझे जब भी मैं उसको मिठाई की दुकान में देखती थी मुझे बड़ा मुश्किल सा लगता था, लेकिन द वे आयशा डिड इट कि उसमें वो स्ट्राइप्स रेड वाली भी, ग्रीन वाली भी, फिर उसके बाद उसका पेड़ा बनाना, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये फ्राइंग, जरा यू नो अगर घर से बाहर हो तो मुश्किल होती है, शीरे में भी उसको डिप कर
करके बिल्कुल तैयार किया, तो मैं उस दिन बहुत मम्मी को भी घर जाके कही थी, मैंने कहा मैं आज आयशा से सुपर इम्प्रेस हो गई हूँ। तो आई विल लीव यू टू इट, और एक ब्रेक की तरफ हमें बढ़ना पड़ रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे। ब्रेक पे क्या ही बात हो, अगर गौहर भाई के कलाम से हम ब्रेक की तरफ बढ़ सकें तो बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। आप क्या भाभी से आज रात का कह रहे थे कि मैं कब शॉपिंग पे लेके जाऊँगा? मुझे भी मदीने बुला मेरे मौला, करम की तजल्ली दिखा मेरे मौला। बहुत बेकरारी के आलम में हूँ मैं, मेरी बेकरारी मिटा मेरे मौला। यकीन है मदीना करम ही, करम है तू रखता जहां में सभी का भरम है। तुझे वास्ता तेरे प्यारे नबी का, मेरी बिगड़ी अब तो बना मेरे मौला। जिसे तूने चाहा मैं उस पे फिदा हूँ, मैं तेरे मोहम्मद के दर का गदा हूँ। तुझे वास्ता सैयद करबला का, मुझे हर बला से बचा मेरे मौला। जज़ाकअल्लाह, बहुत ज़बरदस्त, आपने बहुत ही खूबसूरत पढ़ा गौहर भाई। मेरे ख्याल में वो जो एक दिल में हम फील कर रहे हैं ना गदाज इसके जाने का, रमज़ान का, वो अब आपका सोज बन के आपकी आवाज़ में भी आ रहा है। लेकिन नाज़रीन, हम शुक्रिया करना चाहेंगे अपने दोनों ही गेस्ट का। हमारे साथ हाजी साहब मौजूद थे और डॉक्टर महरीन भी। से पहले मैं, ये नया तर्जुमा कुरान आया है अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी शाह साहब का, बहुत बहुत शुक्रिया, ये तो बहुत ही खूबसूरत हदिया है। जज़ाकअल्लाह हाजी साहब, आपका, आपकी इस खुलूस का, इस मोहब्बत का, और यकीनन इससे बेहतर तोहफा नहीं हो सकता। और यकीनन जिस तरह हम अभी बात कर रहे थे कि रमज़ान मुबारक में जो अच्छी आदतें हमने अपनाई हैं, जिसमें कुरान हकीम को पढ़ना, उसको तफसीर से पढ़ना और समझना, उस पर रिफ़्लेक्ट करना, उसके लिए बेहतरीन हदिया, बेहतरीन तोहफ़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकअल्लाह खैर। डॉक्टर महरीन, आपकी भी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ, और यकीनन आप सबको पेशगी ईद मुबारक भी कहना चाहेंगे, क्योंकि अब मुलाकात होगी तो इंशाल्लाह ईद के बाद ही होगी। अब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए बारान रहमत। कि मुझे तो ये महफ़िल बहुत ही याद आएगी जिसमें हम लाइव इतनी खूबसूरत नातें और अल्लाह ताला के हुज़ूर ये पेश किया हुआ खूबसूरत कलाम हम सुनते आए हैं। सो बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद होने का। अब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है जनाब फरजाना मिर्ज़ा ने, शी इज़ अ स्टाइलिस्ट, और आप ही के तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर शगुफ्ता, हुज़ अ स्किन स्पेशलिस्ट। हमने सोचा कि प्रोग्राम का थोड़ा सा फ्लेवर चेंज करें, आज आखिरी प्रोग्राम है राइट बिफोर ईद, तो यकीनन इनसे जानेंगे ईद की तैयारियों में ख़वातीन को थोड़ी सी हेल्प चाहिए थी। कल भी हमारे साथ डिज़ाइनर हिना मौजूद थी, हिना से भी हमने टिप्स ली कि किस तरह आप अपने आप को ग्रूम कर सकते हैं, ख़ास तौर पे ईद के इस दफ़ा के ट्रेंड्स क्या हैं, तो इनसे भी कुछ इसी तरह के सवालात करूँगी। थैंक यू सो मच फरजाना एंड डॉक्टर शगुफ्ता फॉर बीइंग हियर विद अस। डॉक्टर शगुफ्ता, रोज़ा रखने से जहाँ हम उसके बेनिफिट्स की बात करते हैं, ऑफकोर्स आर बॉडी इज़ रिजुविनेटेड, डिटॉक्स बहुत अच्छा सा हुआ हुआ है, लेकिन साथ साथ चेहरे पर थोड़ी सी थकावट, हमने हमारी नींद नहीं पूरी हुई होती पूरा महीना, तो उसके लिए कुछ किया जा सकता है ताकि ईद वाले दिन थोड़े फ्रेश लगें? देखिए, वो पूरा रमज़ान ही, थ्रू आउट रमज़ान ही हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, क्योंकि अब ज़ाहिर है मौसम भी गर्मी का मौसम है, और ऊपर से ये कि फिर डिहाइड्रेशन हो जाता है, पूरे दिन आप पानी नहीं पीते हैं, तो पानी से क्या होता है कि पानी नहीं पियेंगे स्किन डल हो जाती है, ड्राई हो जाती है। तो मैं लोगों को सबसे पहली चीज़ तो यही कहती हूँ कि देखिए, आप कहती आई हूँ, अब तो खैर आज आखिरी रोज़ा ही होगा तो, लेकिन ये कि देखते हैं, हो सकता है कल हो जाए, वो अलग बात है,
लेकिन ये कि जो है मैं यही कहती आई हूँ कि भाई इफ्तार से सहर तक आप जितना पानी पी सकते हैं, फ्लूड का इंटेक रख सकते हैं, क्योंकि पानी वाकई ही ज़िंदगी है। बेशक पानी अगर इंटरनली हमारी बॉडी देखें या एक्सटर्नल हम अपनी स्किन के बारे में देखें तो पानी से बहुत लिंक है। अगर आपकी स्किन पानी और आपका फ्लूड इंटेक उस तरह से नहीं होगा तो स्किन कभी भी उस पर एक आपको शाइन नहीं मिलेगी, एक रौनक नहीं आ सकती। बाकी उसके साथ साथ हमारी चीज़ें बहुत सारी चल रही हैं कि किस तरह से केयर जो है करनी है वो हम लोगों को जो है मतलब पेशेंट्स हैं उनको हम बताते आते हैं और अगर प्रोग्राम में भी हमें मौका लगे। यकीनन एक होती है ना ड्राई स्किन, एक है डिहाइड्रेटेड स्किन। मोस्टली इस वक्त जो लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे वो डिहाइड्रेटेड स्किन का है। तो डिहाइड्रेटेड स्किन में एक टिप तो ऑफकोर्स ये हो गई कि आपने पानी पिया, लेकिन क्या आप टॉपिकल एप्लीकेशन भी कुछ कर सकते हैं जिससे हाइड्रेशन बेहतर हो जाए? टॉपिकल एप्लीकेशन कर सकते हैं, लेकिन वो वाली टॉपिकल एप्लीकेशन नहीं कर सकते जो आप विंटर सीजन में कर रहे हो। सही, क्योंकि आपने अगर मॉइस्चराइजर यूज करना है तो आपने थोड़ा सा ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर्स वाटर बेस्ड करने हैं इस तरह से करने हैं कि ये नहीं कि आप ऑयल बेस्ड जो है बिल्कुल अपने मॉइस्चराइजर लगाना शुरू कर दें और उसके बाद क्या होगा कि वो मोटे मोटे दाने फेस पे निकले होंगे अगर एक्नी प्रोन स्किन है या वो और ज्यादा डैमेजिंग हो जाए। अगर आपके जैसे अगर पोर्स खुले हुए हों तो यकीनन उसमें मसला ये हो जाता है। कई दफ़ा आप प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं, इस पर भी बात करनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि अक्सर होता ये है कि हमारे पास जो वाइट हेड्स अगर आप फील कर रहे हों, आयशा डॉक्टर शगुफ्ता इसी वजह से बनता है कि लोग कहते हैं कि पी साइज आपकी नाइट क्रीम काफ़ी है, लेकिन जो आप थोप थोप के लगा रहे होते हैं उससे हम बिल्कुल ये बात ये कि कोई भी चीज़ हो, चाहे वो कोई भी नाइट क्रीम हो, कोई भी मॉइस्चराइजर हो, इवन सनब्लॉक हो, लोग कहते हैं सनब्लॉक लगाने से स्किन ऑयली हो जाती है। हम कहते हैं आपकी स्किन के अकॉर्डिंगली हमारे पास हर चीज़ मौजूद है और हर किसी का, मैं तो बोलती ही आपने जो पी साइज़ का वर्ड यूज़ किया, मैं कहती हूँ पी साइज़ इज़ इनफ फॉर योर फेस एंड नेक। Exactly. आपको नहीं ज़रूरत के, क्योंकि क्या बात है कि लोग क्या कहते हैं, अब हम कुछ चीज़ों का ना मैं शैम्पू से इसको रिलेट कर देती हूँ क्योंकि हमारे जो मेडिकेटेड शैम्पूज होते हैं ना उसमें लादर नहीं बनता। तो लोग कहते हैं कि पेशेंट्स ऐसे भी आते हैं, डॉक्टर साहब हम तो दो दिन में बोतल ख़त्म हो गई। मैंने कहा क्यों ख़त्म हो गई? वो हम झाग बना रहे थे, झाग बना रहे थे, झाग ही नहीं बन रहे थे। मैंने कहा भाई आपने क्वांटिटी उतनी ही यूज़ करनी है जितनी हम आपको कह रहे हैं जो आप नॉर्मल शैम्पू की करते हैं, इसमें लादर नहीं बनेगा। तो इसको ज़रा और क्लैरिफाई करते हुए कि आपकी जितनी फेस प्रोडक्ट्स हैं लेस इज़ मोर, एक पी साइज़ यानी एक मटर के दाने जितना जो क्वांटिटी है, चाहे वो किसी भी चीज़ की यानी आपकी मॉइस्चराइजिंग क्रीम हो, नाइट क्रीम हो, डे क्रीम हो, इट्स मोर देन इनफ। आई क्रीम की अगर बात करें तो चावल के दाने जितना, दैट्स ऑल यू नीड। लेकिन अपने आप को कंसिस्टेंटली अपना ख्याल रखें। लेकिन हमारी आदत ये होती है ना कि नॉर्मली देखा जाए तो मेजॉरिटी की आदत ये कि हम लोग पहले हाथ पे एक लोशन निकालेंगे, उसके बाद उसको हाथ पे हम रब करके और अच्छी तरह से, वो मेरे ख्याल में ज़्यादातर तो हाथ पे ही रह जाता है, हैंड्स में ही रह जाता है। ये वाली आदत हमारी बहुत कम है कि हम एक ड्रॉप अपनी स्किन पे डाल रहे हो। सही, आप ड्रॉप स्किन पे डालें एंड देन उसको स्प्रेड करें। और तो कितने एरिया में सीरम्स वगैरह को देखते हैं तो उसमें वो ड्रॉपर्स के साथ भी आ गया, व्हिच मेक्स इट मच मच इजी। बहुत सारे सीरम्स वगैरह भी अब हमारे पास भी इसी तरह अवेलेबल होते हैं जो मार्केट में है मेडिकेटेड भी, तो वो ड्रॉपर हैं या फिर आप ड्रॉप बाय ड्रॉप यूज करें चीज ताकि वो वही स्प्रेड हो। ये नहीं कि आपको पूरा थोपना पड़े, पहले तो वो आपके हैंड्स पे लग रहा है, फेस तक तो पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा। फिरजाना आप क्या कहेंगी, एनी टिप्स? लोगों को होम रेमेडीज बड़ी पसंद होती हैं। आपने जैसे कहा कि ठीक है अपना ख्याल रखना बहुत जरूरी है, लेकिन ओवरनाइट अब तो देखें एक ही दिन रह गया, एवरीबडी वांट्स दैट ग्लो। आज मुझे बड़ी हैरत होती है उन खवातीन पे जिन्होंने सारी सर्विसेज एक साथ बुक करा ली हैं। आज ही उन्होंने फेशियल कराना है, आज ही उन्होंने थ्रेडिंग करानी है, आज ही उन्होंने जाके हेयर कट लेना है। आई मीन यू कांट, आपको थोड़ा सा अपना टाइम बेहतर मैनेज करना चाहिए। एक मिसकॉन्सेप्ट है कि सब कुछ लास्ट मिनट, नहीं। अगर मैं समझती हूँ कि अगर आप थोड़ा सा गैप के साथ कोई चीज़ करवाते हैं उसका इफ़ेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है। सैलून, मेरे सैलून पे ज़्यादातर ये प्रॉब्लम बहुत आता है कि कहते हैं फेस वैक्स भी कर दें, फेशियल भी कर दें, फेशियल भी कर दें। मैं कहती हूँ एक चीज़ होगी बस, हाँ। वो अब आप कोई सी भी करवाएं। सही। और ब्लीच के लिए तो मैं बहुत ही कम कहती हूँ कि ना ही करवाएं तो ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, ब्लीच का भी कॉन्सेप्ट वही है ना, पीपल वांट दैट ओवरनाइट ग्लो कि कल आपको, जाहिर सी बात है ब्लीच है, आपका स्किन कलर थोड़ा सा कटेगा तो आप अस्यूम करते हैं कि दूसरे दिन आपका फेस बड़ा फ्रेश है। एक्चुअली हमारे यहाँ ना एक बहुत एक अजीब सी चीज़ बन चुकी है जिसका मुझे आज तक पता नहीं चल रहा। सबको शौक है कि हम गोरे हो जाएँ, हम गोरे हो जाएं, और शायद हम इस चीज़ को भूल चुके हैं कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को जैसा बनाया बहुत अच्छा बनाया। जो कलर दिया है वो बहुत अच्छा है, जो स्किन दी है सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, हम उसको मेंटेन रखें। सही। और अगर आप हर रोज़ 5 खजूरें और 1 गिलास दूध का पीना शुरू करें तो उसी से ही आपकी कितनी स्किन ग्लो हो जाती है।
अच्छा, लेकिन वजन भी तो बढ़ जाएगा। कोई खास नहीं बढ़ेगा, आप दूसरी चीजें कम कर देना। सही, इससे आपको प्रॉपर एक एनर्जी मिलेगी जो काम भी दिन भर आपने करना है, यानी जो न्यूट्रिएंट्स। और वाकई ये तो अगर हम वैसे देखा जाए मुकम्मल गुज़ा है। सीरत नबी में भी इसका हमें हवाला मिलता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी कहा जाता है रिवायतों में ये मौजूद है कि जिस घर में खजूर मौजूद होगी वहाँ मुफलसी नहीं आती, विच इज़ आई थिंक रिलेटिंग टू द हेल्थ बेनिफिट्स ऑफ इट, कि अगर आपके पास कुछ भी ना हो आप कोशिश करें कि खजूर। जी बिल्कुल, और अगर हार्मो अगर आप 4 या 5 खजूरें खाते हैं तो आपके स्टमक के जितने भी ऐसे जम्स होते हैं जो आपको आपकी सेहत के लिए अच्छे नहीं, वो ख़त्म हो जाते हैं। तो फ़ायदे तो हर चीज़ के बहुत ज़्यादा हमें पता नहीं है। बिल्कुल सही। अच्छा फरजाना, अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए जिस तरह हम जुनैद भाई से बहुत ही खूबसूरत नाम सुन रहे थे, मुझे बताया गया कि आपने भी कुत्तू को जा मन को जा, वैसे मेरा फेवरेट कलाम है, जब भी मैं ये कलाम सुनती हूँ ना मुझे ये अपने दिल के करीब महसूस होता है, और यकीनन क्योंकि इसमें सिद्रतुल मुंतहा का भी जिक्र आता है तो मुझे लगता है कि यू नो इट रियली मेक्स माय डे, सो प्लीज बिस्मिल्लाह कीजिए। तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा। मैं फकीर अजम तू अमीरे हरम, मैं फकीर अजम तू अमीरे हरम, मैं फकीर अजम तेरे गुन और ये लब, मैं तलब ही तलब तेरे गुन और ये लब, मैं तलब ही तलब तू अता ही अता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। इल्हाम है जामा तेरा कुरान, इमामा है तेरा मेंबर तेरा अर्श बरी, मेंबर तेरा अर्श बरी, या रहमत तू को जा मन को जा। एंड वेलकम बैक, आप देख रहे हैं बारान रहमत, और यकीनन हम अब वेलकम करना चाहेंगे अनदर फ्रेंड ऑफ माइन हैज जॉइंड अस ऑन द शो, हमारे साथ मौजूद है इरम। थैंक यू सो मच इरम फॉर मेकिंग टाइम एंड फॉर बीइंग हियर। और आप डिज़ाइनर हैं तो हम ज़रूर आपसे जानना चाहेंगे कि इस वक्त व्हाट इज़ इन ट्रेंड। कल हमने हिना से भी कुछ टिप्स ली, लेकिन ईद पर क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, इस वक्त आपने क्या देखा है ट्रेंडिंग में, व्हाट आर द कलर्स, व्हाट आर पीपल मोस्ट इंक्लाइंड टू बाय, स्पेशली खवातीन के फैशन में? इस ईद की अगर हम बात करेंगे तो एक गर्मी, इस दफ़ा जो है गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पड़ी हैं, तो नॉर्मली मैं कहूँगी कि जो आप फैब्रिक यूज़ करें वो तो नॉर्मली आप सॉफ्ट यूज़ करें। कलर के हवाले से अगर हम बात करेंगे तो कलर तो आप गर्मियों में तो नॉर्मली हम लाइट कलर ही जो है वो ज़्यादा पसंद करते हैं, और अगर डिज़ाइन की बात करें तो लॉन्ग शर्ट जो है वो इन हो गई है। लॉन्ग शर्ट्स इन है जी, पेस्टल्स और लाइट कलर्स इन है, इतनी गर्मी में जब आपने मेहमानदारी भी करनी है और ख़ुद भी बाहर जाना है तो हल्के फुल्के रंगों से चीज़ें ज़रा आसान लगती हैं। और कुछ यूज़ है डॉक्टर शगुफ्ता, अच्छा अक्सर ख़वातीन जो अभी 2-3 बातों को अगर मैं लिंक करूँ, फरजाना ने जैसे कहा हर एक का शौक़ है कि जी वो गोरा हो जाए, और जब आपको लग रहा हो कि आपके पूरे महीने की मेहनत की वजह से या आपने बाज़ारों के चक्कर लगाए हैं या किसी और वजह से आप सन टैंड हैं, ऊपर से वीक भी हैं, नींद भी पूरी नहीं हुई हुई, तो कई ख़वातीन और लड़कियां घबरा रही हैं इस वक्त लाइट कलर्स पहनने से, आप उनको क्या मशवरा देंगी? गर्मियों के हिसाब से लाइट कलर्स है, लेकिन ईद पे तो हमें हर कलर ही नज़र आ रहा होता है वैसे। ईद अगर है तो चाहे वो गर्मी है चाहे सर्दी है, तो वो जो हर एक की अपनी एक डिमांड के हिसाब से, हर एक की पसंद के हिसाब से है,
लेकिन ये कि हाँ अगर लाइट का कपड़ा आप लाइट यूज कर सकते हैं कि गर्मी के हिसाब से जैसे आप पतला कॉटन करें लॉन करें, क्योंकि हमारे साथ इशू ये आता है कि ईद के बाद अब हमारा एक डिफरेंट, ईद से पहले जो होता है रमज़ान में हमारा एक डिफरेंट पेशेंट होता है, वो अपनी स्किन को इम्प्रूव करने के लिए और उसको शाइन और ब्राइट और हमारी चेहरा हम बहुत अच्छे लगें। ईद के बाद क्या होता है कि हमने ये फैब्रिक पहना था तो इससे हमें इसके कॉन्टैक्ट से ये प्रॉब्लम हो गया, हमें कॉन्टैक्ट एक्जिमा हो गया। अच्छा, हमने अच्छा, ये मेहंदी लगवाई थी तो मेहंदी लगाने के बाद हमारे लोगों के छाले बन गए, उनमें भी केमिकल्स है। आपके तवसुत से ये बात मैं यहाँ पर रिट्रेट करना चाहूँगी क्योंकि आज मुमकिन तौर पे अगर चांद रात है तो बहुत सारी खवातीन लड़कियाँ सैलॉन्स का बाज़ारों का रुख करेंगी। इस वक्त आप देखें क्वालिटी प्लेस जहाँ आप अक्सर जाती रही हैं, रिलायबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, या ख़ुद कोई अच्छी मेहंदी की कोन परचेज़ करें जो ऑर्गेनिक है, केमिकल फ्री है। बेशक आपको उसको ज़्यादा देर लगाना पड़े, कोई बहुत गहरा रंग ना आए, बट दैट्स अ स्मॉल प्राइस टू प्ले, बजाय इसके कि आपके हाथ पे खुदा ना खासा बॉयल्स हो जाएँ, छाले पड़ जाएँ, वो जल जाए। और यकीनन इस वक्त तो मेरे ख्याल में जिस तरह हम कहते हैं ना कि मौसमी, जब बकरा ईद आती है तो हम कहते हैं बहुत सारे ऐसे लोग जिनका काम नहीं है शायद गोश्त बनाना, वो भी निकले हुए होते हैं मार्केट में। इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आजकल वो जो आजकल तो नहीं काफ़ी टाइम से जो एमरजेंसी कौन है कौन मेहंदी है जी जी, वो तो बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसके, उस मेहंदी से ज़्यादा हाथ जलते हैं या प्रिंट बन गया। अच्छा, इमरजेंसी में उनकी मुराद होती है कि क्विक फिक्स है, लगाएं 5 मिनट में, वो जैसे ही आप लगाते हैं फौरन कलर आ जाता है। अच्छा, तो ऑब्वियसली वो कलर है यानी वो केमिकल है, वो मेहंदी रंग होगा ना, जाहिर है कि जो स्किन के लिए डेंजरस होगा। अच्छा, नॉर्मली तो थ्रू आउट द ईयर हम कहते रहते हैं जी हर क्रीम आप जो भी यूज करें पैच टेस्टिंग कर लें, 2 घंटे पहले लगाएं, ये करें, लेकिन ये एक ऐसा इवेंट होता है, बात वही कि वो जो मौसमी और हर कोई जहाँ जिसको जो मेहंदी लगाने वाला मिल गया वहाँ बैठ के, जहाँ जगह मिल गई वहाँ बैठ के मेहंदी लगा। लेकिन फिर बात वही है कि अगर आपको लगता है कि उसके बाद आपको बहुत ज्यादा ड्राइनेस फील हो रही है, क्योंकि कुछ ऐसा है कि मेहंदी के बाद केमिकल्स तरह अच्छा, से ना, एक तो ड्राइनेस आ जाती है, ड्राइनेस आ जाती है, तो आप ये कि प्रॉपर मैं कहती हूँ कि आप पेट्रोलियम जेली यूज करें, आप जो है उसको प्रॉपर मॉइस्चराइज रखें फिर हैंड्स को, ये चीजें कर सकते हैं। लेकिन अगर ज्यादा ही इन्फेक्शन आ गया तो फिर जाहिर है कि डॉक्टर के पास जाए। बचपन में क्योंकि हमारे बचपन में बहुत ज्यादा केमिकल वाली मेहंदी नहीं होती थी तो हमें आदत भी है ना, एक हैबिचुअल है आप कि अगर मेहंदी लगाई है, आई नो अ लॉट ऑफ पीपल जो ओवरनाइट रखना चाहते हैं, जो चाहते ही नहीं कि हाथ धोएं, लेकिन जी अब ये केमिकल मेहंदी का ज़माना है, इसमें ज़रा आपको एहतियात भी बरतनी पड़ेगी। दूसरा फरजाना आपसे पूछना चाहती थी, जैसे आपका खुद का भी सैलॉन है, आपने कहा एक सर्विस एक वक्त कराएं, कुछ ऐसी चीज़ें जो इस वक्त मेरे ख्याल में इस पर बात करनी बहुत ज़रूरी है, हमारे सैलॉन्स इन्फेक्शन प्रोन हो जाते हैं। एक तो जैसे अभी बात की जा रही थी कि अगर डिज़ाइनर्स भी हैं तो हर तरह का कपड़ा इस्तेमाल किया जा रहा है, उसमें जाहिर सी बात है सिंथेटिक भी होगा, लो क्वालिटी कपड़ा भी है जिससे आपकी स्किन जब कॉन्टैक्ट में आती है तो आपको तकलीफ होती है। दूसरा अगर इसी तरह हम बात करें सैलॉन्स की, तो जो टॉवल्स हैं मैनिक्योर पेडिक्योर के जो यूटेंसिल्स एंड टूल्स हैं उनको स्टरलाइज नहीं किया जा रहा, वॉश नहीं हो रहा, ऐसी बात है सैलॉन्स में भी बहुत रश है, तो क्या करना चाहिए, अपना तौलिया लेके जाएं? ये कि नहीं नहीं ये बात नहीं है, अगर आप एक चीज़ एक क्लाइंट पे यूज़ करें और वो क्या करे, उस वक्त जो कस्टमर जा रहा है वहाँ पे वो तो इंश्योर नहीं कर सकता, ही डजंट नो और शी डजंट नो कि वो टॉवल कहाँ कहाँ से घूम के उसके पास पहुँचा है। नहीं, ऐसा नहीं है, एक असूल तो यही है कि क्लाइंट को नहीं भी पता, लेकिन आपकी अपनी आदत होनी चाहिए SOP कि जो एक चीज़ हो गई है उसको आप वॉश करके आयरन करके रख दें। हमारी तो शुरू से यही चीज़ रही है। और दूसरी चीज़ ये स्टरलाइजर, जब से मैंने सैलॉन किया है तो मेरे पास दो हैं एक के बजाय, और जो भी चीज़ें इस पर ना जाए, मैं इस पर कस्टमर्स को तमाम खवातीन को ये कहना चाहूँगी कि ठीक है जी रश होगा, आपके सामने बहुत लंबी लाइन लगी हुई होगी और आप समझ रहे होंगे कि भाई यहाँ पर बैठ के बस मेरी बारी ही आ जाए, ये गनीमत है। लेकिन अगर आपको एज अ कस्टमर कोई चीज़ सेटिस्फाई नहीं कर रही है, आपके पास एक ऐसा टॉवल आप पे इस्तेमाल किया जा रहा है जिसमें से आपको स्मेल आ रही है या आपको लग रहा है कि वो हाइजीनिक नहीं है, साफ़ सुथरा नहीं है, प्लीज़ सैलॉन है इन सब चीज़ों का, ये तो खैर अब वो चीज़ें हैं, ये तो नहीं फरजाना इस वक्त जो रश का हाल है ना जी, वो वाली बात है। मेरे पास तो खवातीन जब वैक्स के लिए जा रही हैं और फेस वैक्स वो करवा रही होती है तो सैलून में मैंने अक्सर देखा है कि जो यूज हुई हुई वैक्स है वो दोबारा यूटिलाइज करते हैं, इसको डबल डिपिंग भी कहते हैं। अगर वैक्स अगर नहीं भी यूज हो रही वो वाली जो इस्तेमाल शुदा है, आप ये देखिए कि जो उसका एप्लीकेटर है जिससे उसको लगाया जा रहा है वो बार बार उसी में जा रहा है, किसी की स्किन को टच कर रहा है फिर वापस, किसी की एक्नी है, किसी की पेडिक्योर मैनिक्योर है तो फंगल इन्फेक्शन बहुत आ जाते हैं, तो नेल्स है आपका, टो नेल्स है, आपके फिंगर नेल्स है, ये चीजें बहुत। अब कुछ लोग मैं सुनती हूँ कि कहते हैं कि
हम तो अपनी किट साथ लेके जाते हैं पार्लर, एक तरीका ये मतलब ये दूसरा तरीका ये भी हो सकता है ना, आप क्या कहेंगे डॉक्टर शगुफ्ता के वापस आने के बाद मे बी यू कैन डू अ क्विक डिप इन डेटॉल या कुछ इस तरह की चीज आप कर लें, एंटीसेप्टिक आप हां एंटीसेप्टिक कर सकते हैं, बट एंटीसेप्टिक भी मैं बहुत ज्यादा यूज क्यों रिकमेंड नहीं करती क्योंकि उसमें भी एक्स्ट्रा एसिड्स होते हैं वो भी स्किन को इरिटेट कर रहे होते हैं, लेकिन ये कि हाँ आप आके ना अगर फेशियल करवा रहे हैं या आप जो है कोई भी चीज आप प्रॉपरली अपना अच्छा फेस वॉश जो आप यूज करते हैं उससे वो सारे एरिया को आप वॉश जरूर कर लें, आप अपना हैंड्स है फीट्स है जो भी एरिया आप जिस पे भी यूज करवा रहे हैं जो भी प्रोसीजर करवा रहे हैं तो आप जरूर उसको एक तरह से उसको प्रॉपरली दोबारा क्लीन करें। एब्सोल्युटली इरम, थोड़ा सा मटेरियल से रिलेटेड जैसे आपने खुद कहा कि ब्रीदेबल मटेरियल्स इस्तेमाल करें, लॉन्स कॉटन स्पेशली जो अभी गर्मियों का हाल है बहुत सिंथेटिक ना, और दूसरा हम ये क्या कर सकते हैं जो रंग करवाने हम भी जाते हैं मैचिंग का दुपट्टा कराया नॉर्मली तो जैसे कि आप गर्मियाँ हैं तो आप कोशिश गर्मियों के अलावा भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि अपने स्किन का जो है वो आप ख्याल रखें और सॉफ्ट आप मटेरियल जो है वो यूज करें। ठीक है, दूसरा जो लोगों को इरिटेशन होती है अक्सर एम्ब्रॉयडरी या काम यानी अगर उस पर गोल्ड या सिल्वर धागा स्किन पर रैश आता है, ज्वेलरी जो इस्तेमाल की जाती है मैचिंग ज्वेलरी ढूंढ के हम लाते हैं जी लेकिन जो बेयरिंग्स पहनते हैं तो लेकिन ये एक बात है कि अगर आर्टिफिशियल ज्वेलरी या किसी भी मेटल से किसी को एलर्जी होती है ना तो वो एकदम से सडन नहीं है, वो उसको ये कि हमेशा से होती रही होगी या हो सकता है कि अब टेंडेंसी बढ़ गई हो, तो आपको जरूरी नहीं है कि अगर आपको एक चीज सूट नहीं करती तो आपने फिर भी करना जरूरी है, आप उस चीज को हाथ जोड़ लें आप अगर कोई चीज आपके लिए नहीं है, क्योंकि आई हैव द पेशेंट्स कि जिनका आपने जो कलर की बात की बहुत अच्छी कि सिर्फ फैब्रिक ही फैब्रिक नहीं इवन जो कलर की डाइज होती हैं उनमें हर कलर का डिफरेंट केमिकल होता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको उस कलर के केमिकल से इशू होता है, तो अगर कोई नहीं पहन सकता वो कलर तो जरूरी नहीं है कि जिंदगी में उस कलर के बगैर जो है मुझे बताया शगुफ्ता क्या किया जाए कि कभी अगर ससुराल से जोड़ा उसी रंग का आ जाए लाइनिंग दूसरी करा ले कोई डिफरेंट करा ले मुश्किल में किसी को भी ना डाले। ईद एक ऐसा वक्त होता है जब लोग हंसी खुशी मिलनसारी से मिलना चाहते हैं और खास तौर पर यह मामला थी, हम ईद के बाद जब हमारा मॉर्निंग शो दोबारा रिज्यूम करेगा इस पर जरूर बात करेंगे कि ईद कैसे गुजरी और पहली ससुराल के साथ और पहली शादी के बाद उस वक्त क्या होता है, लेकिन हम ये जरूर कहना चाहेंगे कि इस तरह के रिश्तेदारियाँ अपनी जो मुखलसी है दोस्ती उसको निभाना हमारी ऑफकोर्स कल्चर का हिस्सा है, लेकिन साथ साथ दूसरों के लिए मुश्किल पैदा ना करें, अपने टाइम को बेहतर मैनेज करें। एक दफ़ा फिर मेरी और पूरी मेरी टीम की तरह से आप लोगों का हमारा साथ देने का बहुत बहुत शुक्रिया, आपको पेश की ईद की मुबारकबाद, लेकिन आपको ये भी बताते चलें कि हम आपके लिए ईद स्पेशल्स भी लेके आएंगे इंशाल्लाह ताला ईद के पहले रोज़ और दूसरे रोज़ हमेशा की तरह जिस तरह पूरे रमज़ान में हमने आदत बनाई है दोपहर 1 बजे हम आपके साथ होंगे और उसके बाद शाम में 4 बजे भी हम आपके लिए एक स्पेशल लेके आएंगे फॉर बोथ द डेज डे 1 एंड डे 2। तो आयशा तो मेरे साथ ही होंगे उनसे जरा एक नजर डाल लेते हैं, आयशा अभी की चीजें तैयार हैं? बिल्कुल तैयार हैं जी, दही फुल्कियां तैयार हैं। मैं इसमें थोड़ा सा बताना चाहूंगी जैसे दही इस आपको पता है शॉर्ट हो जाएगी तो आधा किलो दही को आप 1.5 किलो भी बना सकते हैं, वो इस तरह से कि आप ना कॉर्नफ्लावर का कस्टर्ड बनाए सिंपल दूध में 1 किलो दूध में और उसे ठंडा हो जाए, जब बिल्कुल ठंडा हो जाए तो उसमें आप आधा किलो दही मिला दें और वो गाढ़ी भी हो जाएगी और बहुत सारी भी हो जाएगी। जबरदस्त, ये तो बड़ी बड़ी मुफीद टिप है, वो तमाम लोग जिनको लग रहा है कि आज उनको दही मिलना मुश्किल है वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉर्नफ्लावर का हल्का सा जिस तरह हमेशा हमें सिखाती आई हैं आयशा कस्टर्ड बना लें और उसको जब वो ठंडा हो जाए तो उसमें आधा किलो दही मिला लें। वैसे भी घर में दही बनाने का यही तरीका होगा ना कि थोड़ा सा दही आप दूध में मिला लें और उसको गर्म दूध में मिला रहने दें तो वो बन जाएगा। बिल्कुल ठीक है दी, थैंक यू सो मच आयशा, और ये स्नैक्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी ईद ट्रॉली पे भी, हमने आपको मिठाई बनाना भी सिखाई, इसके अलावा जो सूखी सेवैयां हैं यानी ड्राई सेवैयां इसको सेवैयों का जर्दा भी कह रही हैं आयशा, हम इसको ड्राई सेवैयां कहते हैं, वो भी आप बना सकते हैं खोए से, और इसके साथ साथ इसमें आज दही फुल्कियाँ भी मौजूद हैं। मैं अपने तमाम गेस्ट का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, फरजाना शगुफ्ता इरम थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर, बड़ी ज़बरदस्त टिप्स थी आपने ईद से रिलेटेड। अब हो सकता है कुछ लोगों के लिए टू लेट हो चुकी हूँ लेकिन अभी भी शाम बाकी है चांद रात बाकी है, कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हंसी खुशी इत्मीनान के साथ ये वक्त गुजारिए। इसके अलावा आखिर में ये दुआ आपसे ज़रूर हम करना चाहेंगे कि जैसे ही शवाल का चांद नज़र आता है इसको शब जायज़ा कहते हैं, इस रात की बहुत ज़्यादा अहमियत है और यकीनन इसमें भी दुआओं की कबूलियत की रात
साथ हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि इसमें भी थोड़ा सा वक्त इबादत का ज़रूर निकालें, इस मंथ के लिए अपनी इंटेंशन सेट करें, अल्लाह ताला के सामने जो हमने इबादत की है, अताअत गुजारी की है, उसका सिरा और उसका अजर अल्लाह ताला आपको इस दुनिया में भी और आगे आने वाली दुनिया में भी दे। और यकीनन हमारा आपका साथ यहीं तक रमज़ान के महीने में, ईद पे आपसे मुलाकात होगी और उसके बाद हम वापस आएंगे जी इंशाल्लाह ताला 12 जून को हमारा रिज्यूम करेगा आज पाकिस्तान तो मॉर्निंग शो। अच्छा मुझे मेरी टीम कह रही है 12 नहीं 13, तो 12 या 13 जून को हम वापस आ जाएंगे अपनी छुट्टी मनाकर। इसके अलावा आपको कहना चाहेंगे अपना बहुत ख्याल रखें, मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से पेश की आपको ईद मुबारक। और साथ में जाते जाते जुनैद भाई आपसे हमारी गुजारिश होगी कि खूबसूरत सीनात के साथ हम इस ट्रांसमिशन का, हमारे प्री इफ्तार शो का बाकायदा इख्तिताम करते हैं, अगर बशर्ते ज़िंदगी, बशर्ते सेहत और बशर्ते कि कल अगर रोज़ा हुआ तो आपसे मुलाकात होगी, वरना इंशाल्लाह ताला ईद के बाद आपसे बाकायदा मुलाकात करेंगे। ईद शो हमारा ज़रूर देखिएगा ऑन day 1 and day 2। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। महबूब की महफ़िल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफ़िल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं, जो सरवर आलम का मीलाद मनाते हैं, जो सरवर आलम का मीलाद मनाते हैं, और इस आस पे जीता हूँ कह दे कोई ये आकर चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं, चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं।